Hello, dear student. Today I am teaching you entrepreneurship for class 12, and this is unit 6 videos. The chapter name is resource mobilization. So in this chapter I already covered two cases and introduction. Now in this video, I'll explain you that in previous video, I keep continuing the same chapter, same topic. I'll explain that is internal source and external source. So as I told you that internal source are those source which we raise, in which we will raise funds from our internally of the firm. An external source, when we raise our fund through externally by issuing debentures, bonds, through public deposits and from commercial banks, from banks, from paper, from leasing. So all these are the ways through which we can raise our fund externally. Now we are even aware that not all of them are equally appropriate to all enterprises at all times, as these different sources carry every different, okay? So we need obligations, responsibilities and opportunities. So internal source refers to as owner's own money, is known as equity. Particularly in the case of small entrepreneurs, the owner's money is very small. तो अगर हम entrepreneurs की बात करें तो वो अपने आप में एक इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं, जिनको जिनके थ्रू फर्म का इंटरनल सोर्स रेज होता है. पर्टिकुलरली अगर हम स्मॉल इंटरप्राइजेस की बात करें तो ओनर्स फंड से ही सफिशिएंट होता है. अगर आपको कहीं पे इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपका ओनर मनी ही कैपिटल है, इनफ है. बट अगर आपके फर्म बड़ा है, if your firm is in having a very large size of firm, then in that condition you definitely have to take the external source. So therefore an overwhelming portions of money is arranged from the external source. To jahan pe bahut zyada hame paise ki zarurat padti hai, capital ka requirement padta hai, to us condition mein hum outside se bhi apne fund ko raise karte hain. Now optimal financing of profitable new investment opportunities is key issue for all entrepreneurs today. तो एक सही ऑप्टिमम फाइनेंस रेस हमें करना है ताकि हमारा जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट भी बना रहे और साथ हैंड टू हैंड वी पे आवर बोरिंग ऑल्सो. सो वी मस्ट हैव टू बी मेक अ गुड प्लानिंग फॉर दैट. सो द मोर सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर इज द मोर मनी इज रिक्वायर्ड टू रिमेन फर्दर कॉम्पिटिटिव एंड विजिबल. तो ज़्यादा जो सक्सेसफुल होती है किसी एक एंटरप्रेन्योर के लिए, वो बहुत ज़रूरी है कि उसको एक लेवल तक, एक कॉम्पिटेटिव लेवल तक वो बनी रहे, विजिबल हो. नॉट टू फॉरगेट ट्विटर IPO लॉन्च, जो कि मैंने आपको केस समझाया था इन माई प्रीवियस वीडियो. इफ़ यू वॉन्ट टू नो मोर अबाउट IPOs, अबाउट द ट्विटर, यू जस्ट लिसन माई प्रीवियस वीडियो, यू विल गेट द आइडिया अबाउट द IPOs. So additional funds are all time requirement nowadays. Common growing practice is where the entrepreneur gives a part of his or her ownership and the enterprise and in return receive money to develop business. तो हम कह सकते हैं कि जो all time हमें money का जो requirement होता है, क्योंकि आज के time पर जो एक small entrepreneur है, वो चाहे वो small हो चाहे वो बड़ा हो, production ज़्यादा हो गया है because we have n numbers of consumers, okay? So for the production, if we look out the production case, we have to produce lot. So for that we need some capital. तो capital को हमें raise करने के लिए हमें sources का help लेना होता है. Now one more case, Google purchased Motorola Mobility for
दीज सम रुपीज. सो माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन परचेज स्क्रैप फॉर सम अमाउंट एंड नोकिया हैंडसेट एंड सर्विस बिजनेस फॉर इतना एज नोटेबल मर्जर्स एंड अलामिगेशंस ऑफ 2011 बिकॉज लेटर वर इन फाइनेंशियल क्राइसिस एंड फार्मर्स वर फाइनेंशियल स्ट्रॉन्ग लुकिंग फॉर एक्सपेंशन स्ट्रैटेजीज. तो कहने का मतलब ये है कि जैसे कि जो छोटी फर्म्स होती हैं, अगर उनको लग रहा है कि वो इकोनॉमिकली इतना स्ट्रांग नहीं हो सकती हैं, तो वो छोटी बड़ी फर्म के साथ भी मिल करके अपने प्रोडक्शन को बढ़ा सकती हैं, या कोई सर्विस अगर वो प्रोवाइड कर रहे हैं तो वो बड़ी कंपनी के साथ मिंगल होकर के अपनी सर्विस को प्रोवाइड कर सकते हैं. नाउ दस हेयर वी डिस्कस सम मशरूमिंग सोर्स अवेलेबल टू एन एंटरप्रेन्योर टू रेज फाइनेंसिंग. ओके, तो हम कुछ पढ़ेंगे जिससे बहुत इजी तरीके से जो स्मॉल फर्म्स होती हैं वो अपने फंड को रेज कर सकती है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, कैपिटल मार्केट्स, एंजल इन्वेस्टर्स, वेंचर कैपिटल एंड स्पेशलाइज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एक्सप्लेन यू कैपिटल मार्केट्स. तो हम कैपिटल मार्केट के बारे में सबसे पहले पढ़ेंगे. अब कैपिटल मार्केट है क्या? सो एट टाइम वी हैव पीपल दैट हैव मनी दैट दे डोंट वॉन्ट टू स्पेंड, रादर सेव फॉर फ्यूचर यूज. ठीक है, अब अगर हम देखें उन पीपल्स की अगर हम बात करें जो मनी को एकदम सारा स्पेंड नहीं करते, कुछ वो फ्यूचर के लिए उसको सेव कर देते हैं ताकि आने वाले समय में अगर उन्हें पैसे का रिक्वायरमेंट होगा तो वो उस अमाउंट को यूज़ कर सकते हैं. सो ऑन द अदर हैंड देर आर पीपल हु वॉन्ट टू स्पेंड मनी टू अंडरटेक सम इकोनॉमिक एक्टिविटीज बट डोंट हैव द रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ फाइनेंस. अब दूसरे जो टाइप के पीपल होते हैं वो मनी को स्पेंड करते हैं, और स्पेंड किसके लिए कर रहे हैं? इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए कर रहे हैं. ठीक है, कहने का मतलब ये कि कुछ तो पीपल सेव करते चलते हैं और कुछ पीपल स्पेंड करने के साथ सेविंग कर रहे हैं. ठीक है, अब जैसे बैंक में हम अमाउंट सबमिट करते हैं, बैंक में हम डिपॉजिट करते हैं, तो वो हमारा सेविंग होता है, लेकिन बैंक भी उस अमाउंट को सेव नहीं रखता. बैंक यूजेस दैट पर्टिकुलर अमाउंट बाय प्रोवाइडिंग लोन्स टू द बोरोवर्स. ओके, सो द रोल ऑफ ट्रांसफरिंग फाइनेंशियल रिसोर्सेज फ्रॉम द सरप्लस यूनिट्स टू द डेफिशिट यूनिट्स इज व्हाट इज रेफर्ड टू एज फाइनेंशियल इंटरमीडिएशंस. एंड कैपिटल मार्केट्स प्ले अ वेरी वाइटल रोल ऑफ अ फाइनेंशियल इंटरमीडिएटरीज. तो जो फाइनेंशियल मार्केट है, या हम कह सकते हैं कैपिटल मार्केट है, वो एक इंटरमीडिएटरी का काम करती है. फॉर एग्जांपल, कोई पर्टिकुलर ए पर्सन है जो सरप्लस में इनकम उसका है, खर्चा करने के बाद सम अमाउंट ऑफ मनी ही वांट टू एक्सपैंड इन कैपिटल मार्केट, वो कैपिटल मार्केट में स्पेंड करना चाहता है. तो उस कंडीशन में वो ये देखेगा कि किस कंपनी में वो पैसा लगा रहा है. अब यहाँ पे किस He need one of the intermediary who make a role play between the company and the general public, जो Mr. A है. अब ये बीच का जो particular बंदा है, इसको हम capital market कहते हैं. ठीक है, so capital market is divided into two part. One is your primary market and second is your secondary market. So a primary market may be defined as an organized mechanism meant for effective and smooth transfer of money, capital or financial resources from the investors to the entrepreneurs. Yahan pe jo capital market hai wo apne aap mein ek organized mechanism hai jiski help se effectively, smoothly, easily, without any loss, without any black marketing, it is very easy. The capital or the finance resource transfer from the investor to the entrepreneur. अब यहाँ पे investor कौन है? Mr. A, जो capital invest कर रहा है. और requirement किसको है? Entrepreneur को है, जो businessman है. तो हम कह सकते हैं कि capital market एक बहुत ही बढ़िया organization है जो smoothly, effectively, fearlessly, without loss occur for the investor and for the entrepreneur. It smoothly work, provides fund and provide the placement where the investor invest
their money. So capital markets are the most important resource of raising finance for the entrepreneurs as this market can. अब जो capital market है वो अपने आप में बहुत ही important source play करती है जिसकी help से हम अपने finance को raise कर सकते हैं. We are talking about the entrepreneurs, we are talking about the businessman. Now mobilize the financial resources on a nationwide scale. तो सबसे पहला हम ये कोशिश करेंगे कि हमारा जो पैसा है वो हमारी ही कंट्री की जो कंपनीज है उनमें लगे. तो हम कह सकते हैं कि मोबिलाइज द फाइनेंशियल रिसोर्स ऑन अ नेशन वाइड स्केल. सेकंड, सिक्योर द रिक्वायर्ड फॉरेन कैपिटल एंड नोन हाउ टू प्रमोट इकोनॉमिक ग्रोथ एज अ फास्टर रेट. अब हमें सिक्योर करके रखनी है अपनी फॉरेन कैपिटल को और किसी भी तरह से हमें अपने इकोनॉमिक ग्रोथ को बढ़ाना है एक फास्टर रेट में. ठीक है, इसमें अगर हमें एक्सपोर्ट या इंपोर्ट करने का भी रिक्वायरमेंट होती है तो हम वो भी करते हैं. नेक्स्ट, एंश्योर द मोस्ट इफेक्टिव एलोकेशन ऑफ द मोबिलाइजेशन फाइनेंशियल रिसोर्सेज बाय डायरेक्टिंग द सेम आइदर टू सच अ प्रोजेक्ट व्हिच आर कैपेबल ऑफ द हाईएस्ट यील्ड और टू अंडर डेवलप्ड प्रायोरिटी एरिया वेयर देयर इज एन अर्जेंट नीड टू प्रमोट बैलेंस एंड डाइवर्सिफाइड इंडस्ट्रियलाइजेशन. अब कैपिटल मार्केट बहुत मेन रोल प्ले करती है उन पर्टिकुलर एरियाज़ में जहाँ पे फाइनेंशियल का नीड है, उधर फाइनेंशियल रिसोर्स को मोबिलाइज करती है, एक बैलेंस बना के रखती है और इंडस्ट्रियलाइज डाइवर्सिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन में बहुत ही मेन रोल प्ले करती है कैपिटल मार्केट. क्योंकि कैपिटल मार्केट एक ऐसा पर्टिकुलर एरिया है जहाँ पे डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंडस्ट्रीज पीपल एंटरप्रेन्योर्स और कंपनी जो चला रहे हैं किसी को भी अगर फाइनेंस का रिक्वायरमेंट है तो वो अपने फंड को रेज कर सकते हैं कैपिटल मार्केट की हेल्प से. तो कैपिटल मार्केट मोबिलाइज करता है शेयर को, फाइनेंस को फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. ओके, नाउ द नीड्स ऑफ एंटरप्रेन्योर हु एक्चुअली यूज द सेविंग्स फॉर प्रोडक्टिव पर्पस आर वेरिड. अब जो एक एंटरप्रेन्योर होता है उसको ज़रूरत होती है कि वो सेविंग को यूज़ करे और प्रोडक्टिव पर्पस में उसको लगाए. The capital market satisfies the taste of servers and the need of investors through its various financial instruments and institutions. तो यहाँ पे जो capital market है वो satisfied करती है किनको? Savers को. Saver कौन है? जो invest कर रहे हैं पैसा. ठीक है, different instruments के through different institutions में उनके पैसे को लगाती है और जो भी dividend या interest raise होता है companies के through उन तक पहुँचाती है. As per entrepreneurs a requirement they enter either of the following markets available under capital market. तो जो capital market है उसके अंदर हमने markets को divide किया है कौन कौन से source हैं जहाँ से हम अपने fund अपने capital को invest कर सकते हैं companies में, वो हम detail में इस आगे topic में read on करेंगे. ठीक है, now first of all primary market या हम कह सकते हैं new issues market. So primary market is basically to facilitate transfer of resources from the savers to the entrepreneurs seeking funds for. Okay? तो जो primary market है इसको हम new issue market भी कहते हैं जहाँ पे first time shares issue किए जाते हैं. ठीक है, तो इसमें जो primary market है basically वो transfer करता है resource को from the saver to the entrepreneur. Saver कौन है? जो investor है, जो पैसा लगाना चाहता है किसी कंपनी में और एंटरप्रेन्योर उस रुपीज़ को अपने, और एंटरप्रेन्योर कौन है? सीकिंग फंड, जिनको फंड का रिक्वायरमेंट है तो उन तक वो पैसा इंटरमीडिएटरीज पहुंचाती है और कैपिटल मार्केट अपने आप में इंटरमीडिएटरीज का काम करती है. तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्राइमरी मार्केट का. तो सेटिंग न्यू एंटरप्राइज, सबसे पहले ये किन एंटरप्रेन्योर्स को हेल्प करती है? जो न्यू एंटरप्राइज सेट हो रही हैं, एक्सपेंडिंग करना चाहती हैं, बढ़ना चाहती हैं, डाइवर्सिफाई करना चाहती हैं. ओके, द न्यू इशू मे बी इशूड बाय न्यू कंपनीज ऑल्सो कॉल्ड इनिशियल इशूज एंड ओल्ड कंपनीज ऑल्सो कॉल्ड फर्दर इशूज. तो जो न्यू इशू है वो हमने टू पार्ट में डिवाइड कर रखी है. एक तो वो कंपनीज आ जाती हैं जो न्यू कंपनी है जो इनिशियल स्टेज में अपने शेयर्स को इशू कर रही हैं, और दूसरी हैं ओल्ड कंपनीज जो फर्दर इशू कर रही हैं, मतलब दोबारा से वो नेक्स्ट टाइम इशू करती हैं अपने शेयर्स को मार्केट में. ठीक है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल स्टडी
initial issues. Okay, so the entrepreneurs highly bank on this type of issue to generate funds. So when for the first time entrepreneur for the purpose of obtaining capital funds decided to issue securities to the public, its first scale is in the primary market. So such issues of securities are even referred as new money issues. जब कोई कंपनी फर्स्ट टाइम मार्केट में आती है और सबसे पहले अपने शेयर्स को इशू करती है मार्केट में, तो वो शेयर्स हम कह सकते हैं कि इनिशियल इश्यूज हैं, ठीक है? और इनका जो एंटरप्रेन्योर्स हाईली बैंक ऑन दिस टाइप ऑफ इशू, इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा पैसा उनको मिलता है, ठीक है? बिकॉज कैपिटल मार्केट हेल्प करती है उनको उनके फंड को रेस करने के लिए. वी विल डिस्कस दिस इनिशियल इश्यूज इन नेक्स्ट वीडियो. Thank you and have a nice day.